हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका एक नए ब्रांड न्यू एपिसोड में ऑफ योर फेवरेट शो गैजेट्स 360 विद टेक्निक गुरुजी। और ये शो फेवरेट इसलिए है बिकॉज आई ब्रिंग ऑलमोस्ट एवरीथिंग टू यू इन जस्ट वन पैकेज। बिकॉज हम नए नए गैजेट्स की बात करते हैं, मैं आपको इंटरेस्टिंग टिप्स भी बताता हूँ और आपके क्वेश्चंस का जवाब भी देता हूँ। वेल दिस वीक इज वेल आई हैव गॉट एवरीथिंग स्ट्रेट फॉर यू। मेरा नाम है गौरव AKA टेक्निकल गुरुजी। यू आर वॉचिंग गैजेट्स 360 विद टेक्निकल गुरुजी। तो जल्दी से आगे बढ़ते हैं, चलिए शुरू करते हैं। नो फ्रेंड्स, स्टार्टिंग ऑफ लेट्स स्टार्ट विद अ सिंपल रूटीन, बिकॉज ये करना जरूरी रहता है कंसिडरिंग गैजेट्स की दुनिया में कितना ज्यादा डेवलपमेंट हो रहा है। तो लेट्स फर्स्ट चेक आउट पिछले पूरे वीक में क्या हुआ इन द फील्ड ऑफ गैजेट्स इन द सेगमेंट न्यूज ऑफ द वीक। Honor announced the much anticipated release of its latest laptops, the MacBook X14 Pro and X16 Pro, jo Indian market mein April mein aane wale hain. Pre-orders kicked off on March 25th via Amazon, offering exclusive discounts to customers. Priced under Rs 60,000 with a starting tag of Rs 49,990, these laptops boast 13th gen Intel Core i5 Edge series processors, up to 16GB RAM, 512GB SSD storage, and Windows 11 Home. Plus, buyers receive a complimentary 1-year Microsoft Office 365 subscription. Poco ne unveiled kiya its latest budget-friendly offering, the Poco C61, in India recently. Sporting a MediaTek Helio G36 chipset, AI-enhanced dual camera setup, and a hefty 5000mAh battery with 10W charging, ye definitely market ko interesting bana sakta hai. Available in 4GB plus 64GB and 6GB plus 128GB variants, priced at Rs 6999 and 7999 respectively. The phone boasts a 6.71-inch HD Plus display with a 90Hz refresh rate and Corning Gorilla Glass 3 protection. Vivo introduces its latest foldable smartphones, the Vivo X Fold 3 Pro and the X Fold 3, in China. Boasting Qualcomm Snapdragon processors and Vivo's V3 imaging chip, ye devices kafi premium specs offer karte hain. The X Fold 3, weighing 219 grams, claims to be the lightest book-style foldable. Dono feature karte hain ek 8.03-inch AMOLED inner screen with up to 120Hz refresh rate, Zeiss triple rear cameras and up to 16GB RAM with 1TB storage. The Pro model offers additional perks like 100W wired and 50W wireless charging. Now friends, if I talk about the first story or the top story of the week, well, it's a very special one. Meri jeb mein wo phone hai filhal, but this phone, let me just tell you a basic set of details around this phone, aur fir aap guess karna ki wo kya ho sakta hai. So ye jo phone hai, the total weight is more than half a kilo. ये एक एप्पल का फ़ोन है जिसमें पीछे की तरफ भी वी गॉट अ स्मॉल सेकेंडरी स्क्रीन। काफ़ी यूनिक है, इट्स ओनली वन इन द वर्ल्ड। द बैटरी इज बाय फार द मैक्स पॉसिबल इन एनी एप्पल फोन और इट्स अ कस्टम फोन दैट वॉज मेड जस्ट फॉर मी। Yes, I got it made, guys, or this is the phone. This is all new iPhone 15 Pro Max. On the back side, if I show you, to yahan pe what I have is this. It is the Apple Watch Ultra 2nd generation. This watch is part of the phone. I mean, aap isko aise nikal nahi sakte ho because this is completely attached to this phone. The frame is all redone. The back is all redone. The theme of this phone is inspired from Mahabharat. Agar aap dekhoge, to jaisa yahan pe pura artwork hua hai, it took almost 1 year to design this phone. Aur ab aap soch rahe ho ki why would someone put their Apple Watch on back of their phone? Well, first things first, just because we can, तो हमने इसको किया। Second thing is, it serves multiple purposes. मतलब जब आप इस फोन को ऐसे upside down रखते हो, this watch will show you the time. Second thing, the watch will show you all the important notifications. And third thing is, you can use this watch as a viewfinder while clicking photos or videos is rear camera se. So if I try shooting myself, main dekh sakta hun ki exactly main kya click kar raha hun, because in Apple Watch you have this option of, you know, using it as a camera remote.
उसके अलावा इट इज मेड अप ऑफ 18 कैरेट गोल्ड, फील्स वेरी हैवी बिकॉज ऑफ कोर्स गोल्ड इज क्वाइट हैवी इन डेंसिटी कंपेयर टू लेट्स से आयरन. और अगर हम बात करते हैं यहाँ पे तो द डिज़ाइन और द डिटेलिंग इज मतलब नेक्स्ट लेवल. इट टुक मोर देन वन ईयर इन डिजाइनिंग आई एम टेलिंग यू. तो दिस इज द गैजेट ऑफ द वीक ऑफ द ईयर यू कैन से कि ये जो है इट्स ओनली वन इन द वर्ल्ड. और बैटरी क्यों एक्स्ट्रा काम करती है फॉर आईफोन, इट्स सिंपली बिकॉज दिस वॉच अल्ट्रा हैज अप्रॉक्सीमेटली 500 mAh ऑफ बैटरी. और क्योंकि इट वॉज एन इंजीनियरिंग कंप्लीट, क्योंकि हमने दोनों की बैटरीज को अटैच कर दिया, बेसिकली अटैच द बैटरी ऑफ द वॉच विद द बैटरी ऑफ द फोन. तो जब आप फोन को चार्ज करते हो बोथ द थिंग्स गेट चार्ज एट द सेम टाइम. और दिस वॉच एक्ट्स एज अ स्मॉल पावर बैंक फॉर द फोन एज वेल. So let's have a closer look. थोड़ा सा जानो इस फोन के बारे में that how exactly is this one of a kind iPhone 15 Pro Max with this watch attached on back of the phone. Guys, did you know कि any such phone is in existence? मतलब एक ही है तो of course आपको पता नहीं होगा. वैसे if in case you did, let me know by using the email. You know the address, it's tg@ndtv.com. But आपको बताने वाला हूँ एक real fact around the same theme of did you know. You know, आप यहाँ बैठे बैठे और I mean how the scientists figure out the distance or I would say the precise distance between Earth and the Moon. ये यूज करते हैं लेजर्स को और ये लेजर्स रिफ्लेक्ट होके आते हैं मून सरफेस पे. द मिरर्स दैट वर लेफ्ट बाय द अपोलो एस्ट्रोनॉट्स वहां से रिफ्लेक्ट होकर जब लेजर लाइट वापस आती है तो दे कैन फिगर आउट प्रिसाइज डिस्टेंस बिटवीन द अर्थ एंड द मून. दे कैन नो अबाउट द ऑर्बिट ऑफ द मून या फिर ग्रेविटेशनल पुल कैसा है. मतलब जस्ट थिंक अबाउट इट, इट इज कॉल्ड लूनर लेजर रेंजिंग. मतलब कितना इंटरेस्टिंग है ना कि टेक इज ऑलमोस्ट एवरीवेयर. ऑल दीज गैजेट्स काइंड ऑफ कीप अस कनेक्टेड. फिर चाहे हम एकदम हाई एंड रॉकेट साइंस की बात करें या बेसिक लेवल में बात करते हैं, आई थिंक ऑल अराउंड अस वी हैव मल्टीपल गैजेट्स जो हमारी लाइफ्स को बहुत ज्यादा आसान बनाए थे. फ्रेंड्स, स्पीकिंग ऑफ गैजेट्स दैट कीप अस कनेक्टेड, मेरे ख्याल से स्मार्टफोन इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट वन. एंड व्हाट आई हैव विद मी फॉर यू इज दिस, एंड दिस इज द ऑल न्यू OnePlus 12R Genshin Impact Edition. Guys, ये जो फोन है, it packs a lot. Feels very special because the way the phone is designed, it feels one of a kind. और यहाँ पे the box for this phone is a real big one. और inside that box, we have so many details around this game. मतलब बहुत सारे stickers, बहुत ऐसे cool छोटे-छोटे action figures, काफी सारे pins, badges. OnePlus has nailed it the way they have made this phone because चार्जर से लेके चार्जिंग केबल. इनफैक्ट लुक एट दिस फोन, इट फील्स ऑल वेरी स्पेशल. और यहाँ पे इनफैक्ट अगर हम फोन की बात करते हैं, द वे द यूआई इज, द वे द आइकॉन्स आर, दिस OnePlus 12R Genshin Impact रियली शाइन्स आउट. एक बार आप देखो थोड़ा पास से एंड नो मोर अबाउट दिस लेटेस्ट फोन कमिंग स्ट्रेट फ्रॉम OnePlus. इंट्रोड्यूसिंग द OnePlus 12R Genshin Impact Edition, द अल्टीमेट ट्रीट फॉर गेमर्स एंड Genshin Impact enthusiasts alike. ये फोन MWC में अनवील किया गया था इन कोलैबोरेशन विद HoYoVerse. दिस स्पेशल एडिशन स्मार्टफोन isn't just a phone, it's a portal to an immersive gaming universe. Sporting an electro violet color and adorned with silvery white feather motifs, it's a true collector's item. But the magic वो वहां नहीं रुकता है. The phone comes with OxygenOS 14's customized interface, complete with exclusive animations and wallpapers. Under the hood, आपको OnePlus 12R बिल्कुल disappoint नहीं करेगा. Powered by the Trinity engine and hyper rendering technology, ये deliver करता है jaw-dropping HDR graphics and blazing fast performance. Wait, खत्म नहीं हुआ है. With a massive 5500 mAh battery and 100 watts का SuperVOOC flash charging, the fun never stops. Plus, the exclusive gift box includes collectible merchandise and accessories, जिससे ये Genshin Impact fans के लिए एक must-have बन जाता है.
फ्रेंड श्योर दिस फोन इज वेरी स्पेशल बट आपके लिए मेरे पास में एक स्पेशल टिप भी है एट द सेम टाइम आई गॉट टू आंसर सम ऑफ योर क्वेश्चंस स्ट्रेट आफ्टर दिस शॉर्ट ब्रेक जल्दी से आता हूँ जहाँ पे हम बात करने वाले हैं काफी और इंटरेस्टिंग गैजेट्स के बारे में हेलो फ्रेंड्स वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक टू योर फेवरेट शो गैजेट्स 360 विद टेक्निकल गुरुजी ब्रेक से पहले मैं आपको दिखा रहा था बता रहा था कुछ इंटरेस्टिंग इन्फॉर्मेशन अराउंड सम इंटरेस्टिंग गैजेट्स बट अब टाइम है कि मैं आपके साथ में शेयर करूं एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टिप एंड टिप्स अक्सर ऐसी होती हैं जो लाइफ में काम आती हैं वेल दिस वीक आई हैव गॉट समथिंग वेरी इंटरेस्टिंग Google Drive, almost all of us use it. But the problem comes जब हमको Google Drive में कोई फाइल ढूंढनी होती है अगर आपको उसका नाम नहीं याद है it becomes very difficult to find that file that you need in Google Drive. But अब lives become bit easier, especially for the iOS users, because अब यू हैव अ सेट ऑफ फिल्टर्स दैट यू कैन अप्लाई व्हाइल सर्चिंग फॉर अ पर्टिकुलर फाइल आपको पता होगा कि यू आर सर्चिंग फॉर अ डॉक्यूमेंट और अ पीडीएफ और वाज इट अ वीडियो या फोटो लेट से तो यू कैन फर्स्ट सर्च फॉर द फाइल टाइप उसके बाद में यू कैन एंटर अ कस्टम टाइम रेंज आपको पता होगा कि शायद आपने इस फाइल को पिछले महीने ओपन किया होगा या दो महीने पहले आपने उसको खोला होगा तो यू हैव अ रफ टाइम फ्रेम यू पुट दैट और उसके बाद में सर्च बिकम्स वेरी इजी अगर आपको याद है दैट हु इज द ओनर ऑफ दिस फाइल लेट्स से यू कैन ऐड इन देयर डिटेल्स एज वेल सो प्रिसाइजली यू कैन अप्लाई मल्टीपल फिल्टर्स और आप एट द एंड अपनी उस फाइल को जो ढूंढ रहे हैं गूगल ड्राइव में इजीली ढूंढ सकते हैं For Android users, थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा because this update is not yet out for Android users. But starting from iOS, मुझे लगता है कि it's such a lifesaver. Sometimes जब हमको बहुत कुछ interesting, important files को ढूंढना होता है and they are not in front of us, these kind of filters are really useful. So use this tip and share with all your friends जिनके पास में एक iPhone है और जो iPhone वाले हैं वो share कर सकते हैं Android वालों के साथ में just to tease कि ये feature अभी उनके पास में नहीं आया है So friends, it's time now to move towards the last section, by far my favorite section of this episode. क्योंकि यहाँ पे I get to answer your questions, जो भी आपने पूछे होते हैं. Let's see kind of questions we have this week, और क्या मेरे पास उन सभी के जवाब हैं भी या नहीं. Okay, so you want to have a speaker system for your MacBook giving you pure and best sound quality. Main recommend karta hun if you can use a pair of HomePod minis. Not the big HomePod because again quite bulky, quite expensive. But jo chote wale HomePod mini hote hain, if you can use them in a stereo setup. would give you an amazing quality और मेरे ख्याल से Apple के साथ में compatibility बहुत अच्छी है not too big as well and a stereo setup will definitely give you an amazing experience. Hi TG, I use a 14-year-old car that does not have a Bluetooth. How can I add a Bluetooth switch? Very simple, very cheap and very effective answer I'm going to give you. Basically, आपको एक छोटा सा adapter लेना है. Market में आपको बहुत सारे मिल जाएंगे. मतलब starting from 500 rupees all the way to like 2000, let's say. अलग-अलग brands के आपको options मिल जाते हैं. What you do is, you put this adapter जो आपकी गाड़ी में aux port होता है, वहाँ पर जब इसको लगाएंगे, this will have its own Bluetooth connection. You just pair it up with your smartphone and उसके बाद में whatever you are playing on your phone in the Bluetooth, let's say, जो आपको ट्रांसमिट करना है द कार विल टेक दैट ब्लूटूथ ऑप्शन जो आपका वो डोंगल होने वाला है एंड इट विल प्ले वाया ऑक्स वेरी सिंपल वेरी चीप वेरी रिलायबल जहां पे आप अपनी पुरानी कार में यू कैन एंजॉय द एक्सपीरियंस ऑफ ब्लूटूथ स्ट्रीमिंग हाई टेक्निकल गुरु जी माई क्वेश्चन इज व्हेन रिकॉर्डिंग लार्ज वीडियो फाइल्स ऑन कैमरा इट शोज एज वन सिंगल लार्ज फाइल बट व्हेन आई टेक इट टू माई सिस्टम इट शोज एज मल्टीपल स्मॉलर फाइल्स Why does this happen? Very interesting. And the simple reason is the way the storage is formatted or the file system, I would say. Because agar aap notice karo, for example, if you have a memory card or you know a small micro SD or something, jahan pe if the format is FAT32, तो वो एक सिंगल फाइल को 4 GB से बड़ा नहीं बना सकता है दैट इज द लिमिट फॉर अ सिंगल फाइल
Now, अगर आपने कैमरा में रिकॉर्डिंग किया है, let's say for 20 minutes, and the file is like 13 GB, so it will have sections of 4 GB, 4 GB, 4 GB and 1 GB. But in कैमरा में जब आप प्रीव्यू करते हो तो वो फाइल्स तो अलग अलग से ही स्टोर हुआ है, बट दैट कैमरा इन ऐप यू नो जो प्लेयर होगा वो आपको कंटिन्यूस प्लेबैक दिखा देगा, बट द मोमेंट यू पुट दिस कार्ड इन टू अ कंप्यूटर और कार्ड रीडर यू वुड सी मल्टीपल फाइल्स ऑफ 4 GB ईच. दिस इज बेसिस ऑफ कि आपने जो फाइल फॉर्मेट क्या यूज़ किया है और द वे यू हैव फॉर्मेटेड योर मेमोरी कार्ड, वहाँ से लिमिटेशन निकल गया. पोलराइड कैमराज का काम करने का एक बहुत ही इंटरेस्टिंग मैकेनिज्म होता है. बेसिकली जो आप फिल्म देखते हो जहाँ पे आपकी फोटोज डेवलप होती है, वहाँ पे दिस इज यू नो मेड अप ऑफ अ केमिकल सब्सटेंस जो कि लाइट के अगेंस्ट रिएक्ट करता है. तो जब भी आपकी फोटो क्लिक करते हो उस टाइम पे जो भी लाइट है आपके एनवायरनमेंट में वो पहुंचती है सीधा आपकी उस फिल्म के पास, और उसमें बाद में एक डेवलपिंग एजेंट भी होता है और सामने तो जस्ट मेड अप ऑफ यू नो ट्रांसपेरेंट प्लास्टिक. तो आफ्टर अ फ्यू सेकेंड्स यू सी द फोटो इन एक्शन, फोटो डेवलप होकर आप सामने देख पाते हो. तो इट इज़ जस्ट सम केमिस्ट्री इन्वॉल्व, सम रिएक्शंस इन्वॉल्व, और जब आप फोटो खींचते हो लाइट इज पुट इन टू दैट फिल्म एंड इट गिव्स यू द रिजल्ट इन यू नो ऑल कलर्स आफ्टर अ फ्यू seconds. So guys, that's it for this week's episode of Gadgets 360 with Technical Guruji. I'm sure आपको बहुत अच्छा लगा होगा, because of course आपको इस एपिसोड में पहली बार देखने को मिला द फर्स्ट एंड द ओनली एप्पल इन द वर्ल्ड जिसके पीछे एप्पल वॉच लगी है. एट द सेम टाइम जो टिप्स या जो मैंने Q&A डिस्कस किया, आई एम श्योर वुड गिव यू लॉट्स ऑफ इन्फॉर्मेशन एज वेल. अगर आपके पास में कुछ भी कहने को, इफ यू वांट टू आस्क एनी क्वेश्चन, यू वांट टू राइट एनीथिंग, यू नो द एड्रेस, इट्स tg@ndtv.com. स्टे ट्यून्ड फॉर नेक्स्ट वीक एपिसोड बिकॉज आई हैव गॉट समथिंग स्पेशल कमिंग फॉर यू. बहुत मजा आने वाला है, सो जस्ट स्टे ट्यून्ड, हैव सम नाइस टाइम विद ऑल योर गैजेट्स एंड हैव अ गुड डे. आई एम गोना सी यू नेक्स्ट वीक.